हेलो फ्रेंड्स, अगर कोई व्यक्ति कोई मिस्चिफ करता है किसी जानवर को मारने की या फिर उसको पॉइजन देने की, जैसे कि कोई काव, कोई बुल, कोई हॉर्स, म्यूल, कैमल, एलिफेंट, डॉग या कोई और भी जानवर जिसकी वैल्यू 50 रुपए से अधिक है, तो उस केस में इंडियन पिनल कोड के सेक्शन 429 के अनुसार उस व्यक्ति को 5 साल तक की सजा या फिर फाइन या फिर दोनों हो सकता है, और ये एक कॉग्निजेबल ऑफेंस है। ऐसे ही अन्य वीडियोस के लिए विकिपीडिया को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।